एक बड़ी अच्छी बात पढ़ रहा था कि टर्निंग टू नेचर इन ट्रबल टाइम्स इज़ अ सोर्स ऑफ ग्रेटर हीलमेंट एंड नरिशमेंट। जब आप परेशान हो, एंग्जाइटी हो, स्ट्रेस हो, कोई प्रॉब्लम हो जाए, कोई मसला आपसे हल नहीं हो रहा, तो वॉक के लिए निकल जाएँ, नेचर में चले जाएँ, नेचर को एन्जॉय करें। और उसी दौरान आप देखिएगा कि आप इतने रिलैक्स हो जाएँगे, आप इतने पीस में चले जाएँगे कि उसी मसले का हल भी निकल आएगा। तो इसलिए कोशिश करें कि नेचर के साथ अपना वक़्त गुज़ारें। नेचर इज़ लाइक अ मदर।